नमस्कार दोस्तों, टेक सजिल यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं सजल पाल आपके साथ। आज हम सीखेंगे एक बजट लेवल पीसी को कैसे आप असेंबल करते हैं, उसमें क्या क्या कंपोनेंट लगता है और उसको कैसे असेंबल किया जाता है। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए चलिए डायरेक्टली ऑपरेशन थिएटर में। लेकिन ऑपरेशन थिएटर में जाने से पहले हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का अपडेट हमको हमेशा मिलता रहे। और अगर वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए, तो इसमें आपको पता चलेगा कि कैसे हम एक बजट लेवल पीसी को असेंबल कर सकते हैं। तो चलिए डायरेक्टली ऑपरेशन थिएटर में। स्वागत है आपका ऑपरेशन थिएटर में। और यहाँ पर हम देखेंगे आज क्या क्या कंपोनेंट हम यूज़ कर रहे हैं। सबसे पहले तो HP का ये DVD राइडर आप देख सकते हैं, और इसको चलिए हम साइड में रखते हैं। और उसके बाद ये किंगस्टन का 2GB DDR3 रैम, जिसको हम इसमें इंस्टॉल करेंगे और इसको भी साइड में रखते हैं। इसको साइड में रखने के बाद हम यूज़ करते हैं सीगेट का 500GB हार्ड डिस्क, 500GB हार्ड डिस्क, सॉलिड हार्ड डिस्क है। तो इसको हम साइड में रखते हैं। और ये रहा आयो शील्ड हमारा। और देन मेन बात जहाँ पर आता है ये CPU यानी कि प्रोसेसर, इसको भी हम साइड में रखते हैं। ये मैंने रख दिया। और जो मेन पार्ट है हमारा वो है ये मदरबोर्ड, जिसमें हम ये सारा कंपोनेंट ऐड करेंगे। तो ये रहा आपका मदरबोर्ड। और इसके साथ साथ और दो चीज़ है हमारे पास जो मैं आपको दिखाना भूल ही जा रहा था। वो है ये CPU का फैन कूलिंग, और ये है हीट सिंक और CPU फैन, और ये सिस्टम फैन, ये दोनों। तो इसको भी हम इंस्टॉल करना पड़ता है इसको, तो ज़रा ध्यान दीजिएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये रहा हमारा प्रोसेसर। और यहाँ पर देखिए एक सिंबल है, और आपका मदरबोर्ड का CPU सॉकेट में भी ये देखिए एक सिंबल है यहाँ पर। तो ये दोनों सेम रहना चाहिए, तो तभी जाकर आपका CPU यानी कि प्रोसेसर सॉकेट में सेट होगा। तो मैं इसको ओपन करता हूँ CPU सॉकेट को। ज़रा ध्यान से देखिएगा CPU सॉकेट को कैसे ओपन करना होता है। यहाँ से इसको प्रेस किया और ये आहिस्ता से ओपन हो गया। और प्रोसेसर लगाने के पहले एक चीज़ और एक बात ध्यान में रखिएगा, ये जो पिन है इसके ऊपर आपका हाथ नहीं आना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही नाजुक है, छोटे छोटे पिन रहते हैं। तो ये किसी भी वक्त आपका हाथ लगने से ये ख़राब हो सकता है, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। तो ये जो मैंने आपको सिंबल बताया था ये इधर होता है इस CPU का। तो हम इसको इंस्टॉल करते हैं, आप ध्यान से देखिएगा। इसको हम ऐसे रखते हैं और आहिस्ता से देखिए सेट हो गया। और इसके बाद CPU सॉकेट को हम लॉक करते हैं, ये ऐसे। CPU इंस्टॉल हो गया। अभी हम इंस्टॉल करेंगे 2GB DDR3 किंगस्टन का रैम को। तो रैम इंस्टॉल करना बहुत ही आसान चीज़ है। ऐसे ओपन करेंगे, इसको ऐसे ओपन करेंगे। तो मैं तो भूल ही जा रहा था, सबसे पहले रैम नहीं, सबसे पहले को CPU कूलर को इंस्टॉल करना होता है, जो हमारा CPU का मेन पार्ट है। सावधानी से ये करना पड़ता है। ये मदरबोर्ड का 4 होल है, तो उसमें इसको एडजस्ट करना पड़ता है। और उसके बाद इसको टाइट करना पड़ता है। चारों ओर से इसको कस के लगाना पड़ता है ताकि
लूज ना हो। हो गया, ये भी हो गया और ये भी हो गया, और बाकी रहा ये, तो ये भी हो गया। कूलिंग फैन को हमने इंस्टॉल कर दिया ठीक CPU का ऊपर। अभी रैम इंस्टॉल करने का बारी है। तो रैम इंस्टॉल करने के लिए इसको क्लिप जो है इसको साइड में करते हैं और ऐसे इसको इंस्टॉल कर देते हैं। ये हो गया हमारा रैम। अभी मदरबोर्ड में और कुछ नहीं करना है। इस मदरबोर्ड को लेके डायरेक्टली आपको CPU का जो आपका कैबिनेट है उसके अंदर इसको सेट करना है। तो चलिए वही करते हैं। ये IO शील्ड को हम इंस्टॉल करेंगे। यहाँ पर ये लगता है, आप ध्यान से देखेंगे कि हम कैसे इसको इंस्टॉल कर रहे हैं। इंस्टॉल हो गया। अभी बारी है मदरबोर्ड की, जो हमारा यहाँ पर है, और इसको IO के साथ एडजस्ट करके सेटअप करना। ध्यान से देखिएगा, कोई तरह घुमा लेता हूँ तो देखने में तकलीफ ना हो। अब देखिएगा मैं इसको कैसे असेंबल कर रहा हूँ। ये IO शील्ड के साथ ये बैठ गया। एकदम सही है। और यहाँ पर स्क्रू होल जो है उसको आप थोड़ा मेजरमेंट कर लीजिएगा अपने हिसाब से, ताकि सभी स्क्रू ठीक तरीके से लग जाए। हाँ, हो गया सही। अभी स्क्रू लगाने का बारी है। तो इसके लिए हमें चाहिए एक स्क्रू ड्राइवर, जो हमारे पास पहले से ही है। और स्क्रू भी मौजूद है हमारे पास, 1 2 3 4। तो सबसे पहले तो हाथों से स्क्रू को लगा लेते हैं। जब तक मैं स्क्रू को लगा के सेटअप करता हूँ तब तक वीडियो को देखते रहिए। हमने रैम इंस्टॉल कर लिया है, हमने CPU इंस्टॉल कर लिया है, और मदरबोर्ड को भी हमने कैबिनेट के अंदर इंस्टॉल कर लिया है। अभी बारी है हार्ड डिस्क लगाने की। तो हमारे पास 500 GB जो हार्ड डिस्क है Seagate का, उसको हम इंस्टॉल करते हैं। तो देखिए कैसे हम इसको इंस्टॉल करते हैं। सबसे पहले तो हम इसको यहाँ पर लगाते हैं हार्ड डिस्क का प्लेस पे। उसके बाद इसका जो होल है उसको असाइन करते हैं जैसे।
लगाते हैं। इसमें 4 स्क्रू लगते हैं जो आपको कैबिनेट के साथ ही आएगा। हमने इसको लगा दिया स्क्रू। अभी बारी है स्क्रू ड्राइवर का, जिसको हम इसको कस के टाइट करेंगे। ज़्यादा कसना नहीं है, क्योंकि ज़्यादा कस देंगे तो हो सकता है कि आपका हार्ड डिस्क में प्रॉब्लम आ जाए। और ज़्यादा लूज भी नहीं करना है, जितना होता है हार्ड डिस्क हमने इंस्टॉल कर लिया है। अभी बाकी है सिस्टम फैन की, जो हमारे पास यहाँ पर पड़ा है, तो हम इसको भी इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए इसको भी हम जल्दी से जल्दी इंस्टॉल कर लेते हैं। और इसका इंस्टॉल करने की भी प्रोसीजर सेम है। मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ पर ये इंस्टॉल होगा। ये इसका वेंट है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो इसमें हम इसको इंस्टॉल करते हैं। तो चलिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए वीडियो में और देखते रहिए कि हम CPU फैन को कैसे अभी इंस्टॉल करते हैं। इसको हम लगाएंगे यहाँ पर और इसका बैक में स्क्रू बना है, और स्क्रू से इसको टाइट कर देंगे ताकि हिले ना और आपका पीसी रन करते हुए खड़ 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 आवाज़ ना करे। ये पीसी में एयर सर्कुलेशन ठीक रखता है। इस फैन को लगाना बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी, यानी कि इसको आप छोड़ ही नहीं सकते हैं। इसको अच्छे से टाइट करना है, जो मैं बहुत अच्छे से कर सकता हूँ। तो मैंने इसको कस दिया। हम प्रोसेसर दो फैन भी इंस्टॉल हो गया है। और अभी बारी है DVD राइडर की, जो हमने अभी तक इंस्टॉल ही नहीं किया, तो उसको भी इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो चलिए DVD राइडर को हम इंस्टॉल करते हैं और दिखाते हैं कि कैसे उसको हम इंस्टॉल करते हैं। ये रहा हमारा CPU का फ्रंट और यहाँ पर लगेगा हमारा DVD राइडर, जो कि हम ये पहले से रखे हैं। तो कैसे लगाते हैं? कुछ नहीं, जस्ट एकदम सीधा सा इसका बॉक्स रेडी किया है। इसको एकदम नॉर्मली एकदम सही तरीके से आहिस्ता से इसको सेट करना है। लोची हो गया। इसमें भी 2 स्क्रू लगता है, तो उसको भी हम झट से लगा देंगे। कैसे लगाते हैं वही देखने की चीज़ है, तो वीडियो पर बने रहिए। ये आप ऐसे ही हाथों से लगा सकते हैं इसको। हो गया और ये भी हो गया। इसको स्क्रू ड्राइवर से कस देते हैं, तो स्क्रू ड्राइवर से कस देते हैं। ये हो गया। तो लगभग सब कुछ इंस्टॉल हो गया हमारे पास। अभी सिर्फ जो बाकी है वो कनेक्शन का, वायरिंग का। तो अब वीडियो पर बने रहिए, हम इसका वायरिंग कंप्लीट करते हैं और आप देखते रहिए कि कैसे हम इसका वायरिंग जो है वो कंप्लीट करते हैं। वायरिंग करने के लिए तो हमें सबसे पहले ये 2 SATA कॉर्ड
केबल है। ये हो गया पावर केबल, ये सिस्टम फैन और ये CPU फैन कवर। और यहाँ पर इतना सारा वायर जो है ये कहाँ कहाँ लगता है वही देखना है। तो चलिए हम अभी शुरू करते हैं वायरिंग करना। तो ये रहा सिस्टम फैन। सिस्टम फैन का क्लिप है यहाँ पर, आप देख सकते हैं। कहाँ गया, ये रहा। ये ब्राउन कलर का जो देख रहे हैं ये जो है ये सिस्टम फैन है। तो सिस्टम फैन का क्लिप को हम यहाँ पर लगाते हैं बहुत ही सावधानी से, नहीं तो ये टूट सकता है। अगर ये टूट गया तो मान लीजिए कि आपका मदरबोर्ड गया मतलब फिर से आपको धरना पड़ेगा। और अगर आप खुद इसको रिपेयर कर सकते हैं तो कर लीजिएगा, लेकिन वो तो आपका नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है। मैंने लगा दिया। अभी इंस्टॉल करना है CPU फैन को। CPU फैन का केबल यहाँ पर लगेगा, आप देख सकते हो वाइट कलर का। इसका भी कलर वाइट, ज़्यादा कुछ ढूंढने का ज़रूरत ही नहीं है, सब कलर मैच किया हुआ रहता है। सब कहाँ पर कौन सा चीज़ लगेगा उसका नाम लिखा रहता है। आपको सिर्फ पढ़ना है और ध्यान लगाकर कंसंट्रेट कर इसको इंस्टॉल करना। जो लो जी लग गया, फैन इंस्टॉल हो गया हमारा। अभी जो है हम इंस्टॉल करेंगे पावर। तो ये रहा हमारा पावर कनेक्टर, और पावर कनेक्टर का कलर देखिए ब्लैक है और ये ब्लैक में ही लगेगा। तो मदरबोर्ड का कहाँ पर ये ब्लैक कलर का F पैनल यानी कि फ्यूज पैनल है, हम देखते हैं। लो जी मिल गया, देखिए यहाँ पर लिखा है F पैनल यानी कि फ्यूज पैनल। तो इसमें हम इस क्लिप को चिपका देते हैं, यानी कि क्लिप को सेट कर देते हैं। लो जी ये क्लिप भी लग गया। अब बाकी रहता है फ्रंट USB ऑडियो जैक। तो बेसिकली ये है हमारा ऑडियो जैक। देख सकते हैं, और इसको हम लगाएंगे ऑडियो जैक पे, जो यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा है ऑडियो। तो इसका होल को ज़रा देख लीजिएगा ऐसे करके, और उसका भी तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे इसको क्लिपिंग करना होता है। हम ऐसे लगा देते हैं इसको। लो जी ऑडियो जैक भी लग गया। अभी बारी है यहाँ पर USB लगाने की। तो इसको किधर लगाए, ज़्यादा ढूंढने का ज़रूरत नहीं, सब कुछ है यहाँ पर दिया हुआ। मानो फटाक से आओ और फटाक से लगा दो। तो ये रहा फ्रंट USB पैनल जो यहाँ पर है। तो देखिए यहाँ पर लिखा भी है USB 2। तो हमने इसको हमने यहाँ पर लगा दिया। अब बाकी रहता है कार्ड रीडर की।
जो यहाँ पर लगेगा। अंदर की तरफ तो ये भी लग गया। अब इस मदरबोर्ड का खासियत है इसमें कोई आपको SMPS नहीं लगता, यानी कि पावर ये है कि इसमें कोई पावर SMPS नहीं लगता। मदरबोर्ड से डायरेक्ट आपका सभी कंपोनेंट के पास होता है। तो ये रहा हार्ड डिस्क का पावर केबल जो मैं यहाँ पर लगाता हूँ, और ये रहा DVD जो मैं यहाँ पर इसको हो गया जी। अभी और क्या चीज़ बाकी है? ये दो वायर कहाँ पर लगा? ये एक मिल गया और इधर ये नॉर्मल सी बात है। अभी बाकी रहता है सिर्फ हार्ड डिस्क जो हमने कनेक्शन ही नहीं किया, और DVD राइटर जिसको हम कनेक्शन ही नहीं किया। तो सबसे पहले तो हम SATA का केबल कनेक्ट करेंगे। इसका जो होल है इसको सही तरीके से आपको लगाना होगा। तो बहुत ज़्यादा ये रहा SATA को यहाँ पर लगाते हैं, और एक SATA केबल है जिसको हम बगल वाली तो चला जाएगा हमारा हार्ड डिस्क में, जहाँ पर ये है, और हार्ड डिस्क पे हम इसको लगा देते हैं। ऐसे कनेक्ट हो गया। और दूसरा SATA केबल जो है ये लगेगा हमारा DVD राइटर जो हमने लगा दिया। ये जस्ट ज़्यादा प्रेशर देने का ज़रूरत नहीं पड़ता, जस्ट लगा ठीक हो गया। फटाक से आवाज़ में और लग। अरे यार मैं तो भूल गया इसमें पावर कहाँ से लगती थी। तो ये रहा हमारा पावर कनेक्टर। इसको हम पहले तो DVD वाले में लगाए, तो डिस्क नहीं लगा पाएंगे। और डिस्क में अगर लगा रहा है डिस्क का क्या करेंगे भाई? अगर हार्ड डिस्क में ही करंट ना हो तो हमारा तो ये रन ही नहीं करेगा मशीन, हमारा सिक्योरिटी रन नहीं करेगा। तो सबसे पहले तो हार्ड डिस्क में भी लगाना जरूरी है। यहाँ से इसको हार्ड डिस्क में लगा देते हैं। ये ऐसे लॉजिक हो गया। इसमें केबल मैनेजमेंट करने का ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ये मैंने इसको ऐसे लगा के रखा था पहले से। आप देख सकते हैं कि ये हमारा पीसी जो है ये लगभग रेडी हो गया। ये सामने को अरे यार इसको हम ऐसे ही रखेंगे क्या? ये दिखने में तो बहुत ही अजीब सा लग रहा है। ये कहाँ से उठा के लाया भाई? ये तो अंदर से सही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसका मैं क्या करूँ? तो हाँ जी, इसका भी दे दो। ये रहा इसका फ्रंट केस। तो इसको हम लगाते हैं ऐसे करके। ध्यान से देखिए, ये 2 3 ये डोर बंद करने जैसा हो गया। ये हो गया ऐसे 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 ऐसे। लो जी, डोर बंद हो गया था, निकल गया है, फिर से निकल गया। लगता है इसको डोर बंद करना ही नहीं होता, इनका दरवाज़ा बंद ही नहीं करना चाहता है। तो बड़ा से क्या करें?
फ्रंट पैनल को हम अच्छे से लगाते हैं। ये बार बार डिस्टर्ब कर रहा है, क्यों डिस्टर्ब कर रहा है? ये तो हमको चलिए देखते हैं, इसको फिर से कोशिश करते हैं। लो जी, अब रेडी है हमारा पिज़्ज़ा। अब बोलोगे क्या इसको भी भाई आप खुला छोड़ दोगे? नहीं भाई, इसको भी हम नहीं खुला छोड़ेंगे, इसके लिए भी कुछ है हमारे पास। इसके लिए क्या है, हम नीचे से उठा के लाएंगे। ये ढक्कन बोलते हैं इसको। तो ढक्कन को ऐसे लगा देते हैं और इसका स्क्रू छोटा सा, जिसको हम इसका पीछे में लगा देते हैं। तो लो, हो गया हमारा CPU असेंबल। अगर ये वीडियो को आपको अच्छा लगा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको हमेशा मिलता रहे। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपको बहुत धन्यवाद। आशा करता हूँ कि इसमें आपको कुछ सीखने को मिला है। अगर सीखने को मिला है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।